है और फिर रात को चादर के नीचे हाथ पकड़ना। लेकिन घर किसका है? बिग बॉस का। तो लड़ो बहन। Just get the fuck out of my life, man. Just get क्या out of हुआ? it. Just मैं नॉर्मली बात कर। मेरे को नहीं करनी है तुमसे बात। एक मिनट रुक। ठीक है, मेरे को बात नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि गंद हो तुम। फिर से दिल में दरार। इनका भी वही सीन है। उसी रात को अब चलते हैं द बिगेस्ट एंड द बॉगेस्ट फाइट पर, शुक्ला जी वर्सेस कूल डूड। पहले ये दोनों ही शांत बैठते थे, लेकिन फिर घर किसका है? बिग बॉस का। तो कैंसर की तरह इनकी लड़ाई की भी 4 स्टेजेस हैं। पहली स्टेज, मेरे को धक्का मत मारना। धक्का मत मारना मेरे को। धक्का मत मारना मेरे को, समझा ना? धक्का मत मारना मेरे को। ये जन्म सिद्ध चूतिए सेब और संतरों पे लड़ रहे हैं और बाकी को देखा कैसे भागते हुए गए। तुम्हें क्या लगा इन्हें लड़ाई रुकवानी है? ना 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 ना। इन्हें देखा कि 2 गोटे अकेले फुटेज खा रहे हैं। कैमरा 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 कैमरा। अब चलते हैं दूसरी स्टेज पे। इसमें 2 कॉन्डम एक दूसरे को नीचा दिखा रहे हैं। मेरा नसीब में फटा नहीं। अरे मैं फटता ना तो तेरे को पता भी नहीं तेरे साथ क्या होता। मैं नहीं तेरे को फटा। पता भी नहीं तेरे साथ क्या होता। समझ में आया? मैं फटूंगा ना, इतना फटता है। बचेगा भी नहीं तू। बस, समझा? बचेगा भी नहीं, बचेगा भी नहीं तू। तीसरी स्टेज खतरनाक है क्योंकि ये जात पात औकात सब पे चले जाते हैं। ये तूने क्या कर लिया लाइफ में? सॉरी। के तूने क्या कर लिया लाइफ में? हाँ? क्या किया लाइफ में? हाँ? मैं गाली साले तेरी औकात दिख रही है मेरे को। कौन से सुन रहे हो? शुक्ला जी इतनी मरवा के चुप तो बैठेंगे नहीं, वो सीधे चौथी स्टेज पे चले गए। हाथ मत लगा, हाथ मत लगा, हाथ मत लगा। Did you call him? Who did you call him? Who did you call him? Who did you call him? सिद्धार्थ और आसिफ हाथापाई की नौबत नहीं आ रही। मेरा बाप नहीं क्या? मेरे बाप नहीं क्या? मेरे बाप नहीं क्या? अब मुझसे बहुत लोग पूछ रहे थे कैरी तू किसको सपोर्ट कर रहे है बिग बॉस में? देखो तुम्हारा सवाल गलत है। तुम्हारा सवाल होना चाहिए कैरी क्या तुझे इससे फर्क पड़ता है? नहीं। क्योंकि इन्हें लगता है वोटिंग इस चीज की हो रही है कि सबसे बढ़िया कौन है, लेकिन असल में वोटिंग इस चीज के लिए हो रही है कि सबसे चूतिया कौन है। क्योंकि बिग बॉस में तुम्हें सबसे ज्यादा फुटेज खाने के लिए चूतिया हरकतें ही करनी पड़ेंगी। अबे मैं तो कहता हूं डरो, बिग बॉस जीतने से डरो। तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो। यार देखो मारना ही पड़ेगा, सलमान भाई ने बोला है जब तक 2 मिलियन लाइक्स नहीं हो जाते तब तक वो मेरा योटा वापस नहीं करेंगे।